love you, Jin, for your food choice. One of my favorite now. Small like but I yellow you. I purple you. Ready. Good morning, food fam, and welcome to my world of sinful eating. A small performance, okay? Gong give me nothing. Don't need to talk, the talk, just walk the walk tonight. Cause we don't need permission to dance. Na-na-na-na-na, my whole hair is tangled up. प्यारा है ये गाना, मौसम है सुहाना और आज हमको BTS का फेवरेट फूड है खाना, सो नो बहाना। रुको, अभी और है। लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब जरूर करना क्योंकि बाहर है मुझे जाना, क्योंकि BTS फेवरेट फूड है खाना, सो नो बहाना। अभी फिलहाल ज्यादा बकवास नहीं करके आई एम ड्रिंकिंग दिस कोल्ड अमेरिकानो and here I'll be eating Jungkook ka pepperoni pizza, which is pepperoni deep dish delicious pizza, and we'll be eating Suga's favorite food. Now Suga loves chicken, he loves steak, he loves chicken, so I have ordered a crispy panko crust chicken steak. I know video se pehle main ye cheez aapko bata de rahi hu, ek member aisa hai matlab itna addiction hai usko coffee ka ki kya hi main bolu kaun hai jisko cold americano pasand hai, who loves to drink coffee anytime anywhere all day long. कोल्ड अमेरिकानो भी मैं फर्स्ट टाइम ही पी रही हूँ। आई वॉज वेरी मच एडिक्टेड टू ब्लैक कॉफी फ्यू मंथ्स बैक, बट अभी मैंने छोड़ दिया। कितने दिन बाद पीऊंगी, आई लव कॉफी। आई लव माई कॉफी टू बी बिटर, दैट्स द रीजन आई हैव जस्ट एडेड वन सैचे ऑफ शुगर। वाओ, अर्ली मॉर्निंग सच वाइविशियस प्लेस, अमेजिंग म्यूजिक एंड गुड कॉफी इज ऑल यू नीड फॉर अ गुड वीडियो। I purple you. आज मेरे को पर्पल कलर के कपड़े पहनने चाहिए थे ना। So here I have got my first dish, which is Suga's favorite food kind, I think, which is because it has chicken. I think this is a chicken breast piece, which is very well crusted and deep fried, and this cheese baked on top. Here we have got some salsa, we have got sauteed veggies like broccoli, a bread. It's what is it called? Garlic bread. And we have got some mashed potato, which I love. Good. Okay. Much better. Now let's just eat. So let's dip it into the sauce. Wow, this is really good. Crusty, cheesy, saucy. I love greens, I love protein, I love carbs, I love food, I love food, I love food. Let's take the garlic bread, put this on top. Also, I'll take this chicken steak. Wow. We are done with Suga's favorite food. Now we'll be eating Jungkook's favorite food, which is deep dish pepperoni pizza. Oh, ये pizza तो पूरा ही उड़ गया. Oh, sorry, मैंने tray उठा लिया. I'm sorry. Pull the cheese off. Yes. I am sounding like a bakri man. I need ketchup. I don't know Jungkook prefers seasoning or not, but I prefer seasoning. So some oregano, chili flakes. And my favorite, Tabasco. Yeah, this is like my style of eating pizza. I love everything. So I'll just take
दोनों सॉस को मिक्स करो. बेस्ट पार्ट अबाउट डीप डिश पिज्जा, इसका पिज्जा मेरा पहले भी खाया हुआ है, यू कैन सी क्या है इसमें, चीज है ना पूरा भरती, एंड देयर इज गुड स्लाइस ऑफ पेपरोनी, लाइक गुड लोडेड, यू कैन सी इट ऑन द ट्रे एज वेल. Wow, the dough is so soft, it's not chewy and it's so moist. And the best part, you know, इसके ऊपर ना ये crushed tomato दिया हुआ है ऊपर से, तो इसका बहुत अच्छा सा, you know, crunchiness, softness and there's a beautiful tanginess of the tomato along with the saltiness of the cheese. ये जो क्रस्ट है ना इसका आउटर लेयर, जो ये वाला क्रस्ट है, दिस क्रस्ट इज सुपर गरम गरम, बहुत अच्छा लग रहा है. इट्स टेस्टिंग लाइक इट्स फ्लेकी, यू नो पैटिस का जैसे क्रस्ट नहीं होता है, एग्जैक्टली लाइक दैट. आई थिंक दिस इज वन ऑफ द सेकेंड बेस्टेस्ट पिज्जा आई हैड आफ्टर फैब्रिका. फैब्रिका का पिज्जा का क्रस्ट मेरे को बहुत अच्छा लगा था. दैट वॉज नॉट डोई, दैट वॉज वेरी सॉफ्ट, यू नो पिज्जा क्रस्ट. और इसका जो है ना, इट्स वेरी बिस्किटी, फ्लेकी, डिलीशियस. एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट ये पता है क्यों है, क्योंकि इसका जो ये वाला क्रस्ट है ना, इस क्रस्ट में भी आई थिंक देयर इज चीज, दैट्स व्हाई. इसीलिए लेट्स डिग इन. देखो पर्पल कलर का कपड़ा भी पहना, बट आया पर्पल कलर चेन, आया पर्पल कलर कोम. एक्चुअली क्या हुआ ना, मेरा पर्पल वाला जो टी शर्ट था ना, वो मम्मी धो दी और मेरे पास पर्पल कलर का टी शर्ट ही नहीं. आई थॉट ऑफ वेयरिंग पर्पल. एंड ऑल्सो मैंने प्राची का एक पर्पल कलर का लिपस्टिक मार लिया. टप टप टप. I purple you. I love V. I don't know why, but I find him very cute. Very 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 cute. So अभी हम उसका favorite food खाने वाले हैं. Because I don't need permission to eat. So V का favorite food है japchae. So let's see whether we can find it or not. अगर मिल गया तो well and good. और नहीं मिला तो घर पे बना के खाएंगे. Anyhow, I've managed to get japchae. However, this doesn't look like exact the one which I saw it on the internet. Ab taste se pata chalega hai ki nahi. How do I pick this up? The task is to pick this up. So basically, japchae is glass noodles stir fried with lots of veggies and then you know. इसमें मैंने चिकन एडिशन करवाया हुआ है. Also, they add this gochujang paste, जिसमें मुझे नहीं लगता इसमें होगा वो चीज. Sesame seed and all everything. Sesame oil का खुशबू बहुत अच्छा आ रहा है, which I love. Like for the last 1 year, I'm in love with sesame oil. So along with the noodles, he also love meat, any kind of meat. So here I have taken a sliced pork meat, which is chili roasted pork. So I'll eat first pork. Wow. Pork is love forever. No flavors. Seasoning का कमी है मेरे को लग रहा है. Only sesame oil taste कर रहा है. So मैं तो अपना adjustment करूँगी थोड़ा सा. Which is what should I add? What should I add? I'll add soya sauce. This beautiful color of veggies look. Earthy color of chicken. Beautiful blanched color of greens. Greens, fiber, protein, and carb. Everything in one bite. The fat, the meat.
वैसे तो मेरे को जापचे खा के बहुत ज्यादा ही like it was not that appetizing, it was not, I don't think so, but it was not the authentic one. Well, japche ko karte hai thoda side mein aur abhi hum jaate hai curate karte hai, curate hai na, nahi curate nahi, resource karte hai saman, because abhi hum ghar jaake banane wale hai bahut zyada acche acche khane. Now let's eat Jin's favorite food. Comment करके बताओ Jin का favorite food क्या है? I'm gonna prepare this at home. Lobster. So अभी हम लोग बनाएंगे butter garlic lobster. उसके लिए सबसे पहले यहाँ पर मैंने अपने सारे lobsters clean कर लिए हैं. यहाँ पर पानी गर्म चढ़ा दिया. इसमें हम डालेंगे salt. एंड इसको बॉईल कर लेंगे थोड़ा देर. पानी अच्छे से बॉईल हो चुका है. सो लेट्स ऐड आवर लॉबस्टर्स. देखिए कितने जल्दी कलर चेंज कर लेगा अपना. हाउ ब्यूटिफुल इट्स टर्निंग ऑरेंज कलर. लेट्स कवर इट एंड लेट इट बॉईल फॉर 2 to 3 minutes. 3-4 minutes हो चुका है. लेट्स सी द कंडीशन ऑफ द लॉबस्टर. सो आई थिंक इट्स कुक्ड, काइंड ऑफ कुक्ड. नाउ वी विल मेक अ बटर गार्लिक सॉस. आई एम टेकिंग बटर. Now let's just add the chopped garlic, black pepper powder, dry parsley, and ये butter sauce ready है. तो अब इसमें हम अपने lobsters को डाल देंगे. So ये मेरा ready है. Jin का favorite. ये मैं फर्स्ट टाइम ही बनाई हूँ. आई डोंट नो हाउ इट्स गोइंग टू टर्न आउट. मैं खा के देखती हूँ एक बार सॉस. इसका बटर सॉस एक बार खा के देखती हूँ. Oh my God, this is so good. Wow. What I'm gonna do is take this in the plate. इसको हम अलग करेंगे. Wow. So ये lobster meat is out. We'll take the butter garlic onto the meat. पूरा बटर में एंड देन हियर इट गोस. द फर्स्ट बाइट. आई लव यू जिन फॉर योर फूड चॉइस. व्हाई सो गुड. नो सीजनिंग. सॉफ्ट, वेरी सॉफ्ट, डिलीशियसली च्यूई मीट with this atomic sauce, like which is garlicky, buttery, black peppery, parsilicious. Dono ka fusion. Samajh rahe mere mouth mein. It's like, oh my God, it's heavenly delicious. I think I can eat this kind of lobster 12, 13, 14, 15. I know I should not eat, but I love the, you know, the delicious stock which comes out from this shell. Let's just try the lobster head again. The garlic butter sauce on top. So now I'll eat another one. Guys, I'll tell you one thing, definitely try this at home. This is a must try at home. I'll just take the lobster tail. The meat is so satisfying, so satisfying. अभी हम बनाएंगे जजांग रामेन, जो है हमारे लीडर ऑफ द BTS, उनका फेवरेट, दैट इज RM का फेवरेट. सो वी हैव गॉट द ड्राई वेजीज एंड द ब्लैक बीन पेस्ट. Dry veggies. जब नूडल्स बॉयल हो जाए तो एक्सेस पानी हटा के हमने इसमें रख लिया है. अब इसमें हम ये अपना ब्लैक बीन जो पेस्ट है सॉस उसको मिला लेंगे अच्छे से. Hmm.
सो ये भी देख के काफी ही सुंदर लग रहा है, आप लोग कॉमेंट करके बताओ कैसा लग रहा है। फिलहाल ही मैं अपने शॉर्ट्स चैनल में ये जेजांग नूडल्स ट्राई किया था, सो आई एम गोना जस्ट ब्रेक दिस, आई एम जस्ट गोना ब्रेक दिस एग हियर। स्पाइस लगती नो वेरी नाइस, ये काफी अच्छा खाने में मेरा ये खाया हुआ है। लेट्स जस्ट ईट। You know, deliciously spicy, sweet, so very good in taste. And मैंने red chilies add कर दिए, बोलकर spicy हो गया। The flavors of this noodles is very nice. ये अगर आपको खरीदना है तो description में एक link दिया, वहाँ से खरीद सकते हो। अगर आप चाहो तो Spencer से खरीद सकते हो, मैंने ये Spencer से खरीदा है, आप Amazon से भी मंगवा के खरीद सकते हैं। And this is not that spicy, जैसे बुलदाक सामयांग का क्या होता है, noodles spicy होता है, हम खा नहीं सकते, but this is very good. And like this is one of my favorite now, one of my favorite now. बहुत मुश्किल से मेरे को गोचुंगजांग और गोचुगारू, विच इज़ यू नो कोरियन रेड चिली पाउडर एंड गोचुंगजांग इज़ कोरियन रेड चिली पेस्ट, बहुत मुश्किल से मिला, बहुत महंगा भी पड़ा। सो जब महंगा पड़ा ही है तो लेट्स शेयर सम यूनिक रेसिपी। तो आप समझ ही गए होंगे अभी मैं किसका फेवरेट फूड खाने वाली हूँ, बनाने वाली हूँ। यस, जे हो, सो ही लव स्प्राइट, फिजी नहीं है। बहुत दिन बाद स्प्राइट पी रही हूँ, आई डोंट लाइक स्प्राइट, चीनी चीनी पानी लगता है। अभी हम बनाने वाले हैं किमची फ्राइड राइस, सारे इंग्रेडिएंट्स रेडी है तो लेट्स कुक इट। किमची फ्राइड राइस बनाने के लिए पैन को कर लिया मैंने हीट, इसमें मैं डाल दूँ बेकन, ऐड अ लिटिल बिट ऑफ ऑलिव ऑयल, बेकन मेरा फ्राई हो चुका है, विल ऐड गार्लिक, एक चॉप जिंजर, स्प्रिंग अनियन, आई विल ऐड किमची। नाउ ये किमची मैंने बहुत खोजा स्पेंसर्स में, किमची खत्म हो गया था, अर्बन प्लैटर का एक आता है वो डिलीवर भी नहीं हो रहा था। ये किमची आई आस्क्ड पापा शेफ टू मेक इट, इफ़ यू वांट द रेसिपी लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन। मैं ये रेसिपी वीडियो पापा शेफ के चैनल पे बहुत जल्दी डालने वाली हूँ। थोड़ा सा टेस्ट करके देखते हैं, मैंने एक बार खाया है कल, वाओ। थोड़ा किमची का जो तेल एंड इसको साइड करके सम ऑयल, ऑलिव ऑयल, एग, अब इसको साइड करो, एक ऐड योर राइस, वाइट राइस, ऐड सेसमी ऑयल, सॉल्ट, ब्लैक पेपर पाउडर एंड कोरियन गोचुगारू विच इज कोरियन चिली पाउडर। फ्राई करके आप इसको तब तक कुक करो जब तक ये थोड़ा क्रिस्पी ना हो जाए चावल। इस पॉइंट ऑफ टाइम में आई ऐड लिटिल चिकन पाउडर, और ये चिकन पाउडर आपको अमेज़न में मिल जाएगा, मैंने अमेज़न से मंगाया था, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। ये डाल के विल जस्ट सो वी नीड दिस लिटिल बर्न टेक्सचर। सो माय किमची फ्राइड राइस इज रेडी, लेट्स सर्व इट। Spring onion on top. Lastly, some roasted sesame seed on top.
सो जे होप का फेवरेट फूड इज रेडी विच इज किमची फ्राइड राइस एंड स्प्राइट. चीयर्स टू सिंपल रेसिपीज एंड शेफ सिंपल फूडी. मेरा ये मानना है कि अगर आप BTS आर्मी हैं देन यू नो हेड टू टो लाइक ऑल द लाइक्स एंड डिसलाइक्स ऑफ द BTS मेंबर्स. सो आई वोंट कॉल माई सेल्फ एज BTS आर्मी बिकॉज मेरे को हेड टू टो उनके लाइक्स डिसलाइक्स के बारे में ज़्यादा नहीं पता. वो क्या फ्रेजेज यूज करते हैं वो ज़्यादा नहीं पता. आई जस्ट लव टू लिसन टू दिस सॉन्ग. इनफैक्ट मुझे BTS के बारे में पता भी नहीं था अंटिल माई फूड फैम बॉम्बार्डेड माई कॉमेंट सेक्शन अबाउट BTS आर्मी अबाउट आई पर्पल यू एंड देन आई स्टार्टेड सर्चिंग अबाउट देम. एंड फिर डेफिनेटली ट्रेंड में भी आने लगा उनके गाने. दे ऑलवेज स्प्रेड पॉजिटिविटी राइट. एंड उनके दो गाने हैं विच एक्चुअली किप्स मी गोइंग विच इज बटर एंड डेफिनेटली परमिशन टू डांस इज माई मोस्ट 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 फेवरेट. एंड ऑल्सो स्मॉल लाइक बटर इन द क्रिमिनल. मेरे को गाना नहीं पता बट आई डेफिनेटली नो हाउ टू. सो यस फूड फैम आई पर्पल यू. BTS का फेवरेट कलर इज पर्पल बट मेरा फेवरेट कलर इज येलो. सो आई येलो यू. येलो यू कितना अजीब लग रहा है. वेल कमिंग टू द फूड लेट्स ट्राई दिस किमची फ्राइड राइस. हियर इन गोज टू ऑल द BTS आर्मी. चीयर्स टू यू एंड थैंक यू सो मच फॉर आस्किंग मी टू डू दिस वीडियो बिकॉज डेफिनेटली आप लोगों की रिक्वेस्ट थी बहुत दिनों से तो ये तो करना ही था. दूसरा मैंने इसलिए भी ये चूज़ किया बिकॉज ये रेसिपीज़ बहुत नई थी जो मुझे ट्राई करनी थी. एंड लास्ट कुछ वीडियो में मैं काफ़ी कुछ नया सीख रही हूँ तो जस्ट बिकॉज आई वॉन्टेड टू लर्न न्यू थिंग्स इसलिए भी मैंने ये टॉपिक को चूज़ किया. सो थैंक यू पीपल. थैंक यू फूड फैम. वाओ किमची फ्राइड राइस इज सो फ्लेवरफुल. कैसे बताऊँ इसका टेस्ट. एक दो बाइट खा के बताती हूँ. बट यू गोना लव इट. इट्स गार्लिकी सॉल्टी स्पाइसी राइट बट इट्स स्वीट स्पाइसी नॉट यू नो वेरी हार्ड स्पाइसी. एंड बेकन का ऑयल एंड द सेसेमी ऑयल का जो फ्यूजन है ना दिस अ वेरी डिलीशियस ऑयली टेस्ट एज वेल. राइस इज लिटिल बर्न जैसे कि आपको पता है मैंने बताया था थोड़ा सा जलाना है यू नो क्रिस्पी करना है राइस को एक साइड से. इन्फ्यूजन ऑफ ऑल द फ्लेवर्स इज अमेजिंग एंड यू नो देयर इज अ वेरी ब्यूटिफुल डिलीशियस क्रंच इन योर माउथ. जिंजर एंड गार्लिक इज टेस्टिंग सो रिफ्रेशिंग सो रिफ्रेशिंग. वाई सो डिलीशियस. वाई आर यू सो डिलीशियस. नाउ फॉर द लास्ट मील ऑफ द चैलेंज वी आर एट माई फेवरेट स्पॉट एंड वी विल बी ईटिंग फेवरेट फूड ऑफ जिमिन विच इज किमची जिगे. नाउ किमची जिगे इज नथिंग बट किमची स्टू. तो अभी हम वो बनाएंगे. तो कैमरा मैन पैन द कैमरा ऑन टू द पैन. किमची स्टू बनाने का रेसिपी इज वेरी सिंपल. यू नीड टू प्लेस आई एम जस्ट ट्राइंग टू मेक इट इन अ ब्यूटिफुल वे. किमची लॉट्स ऑफ किमची यू नीड. इफ यू वॉन्ट यू कैन यूज पॉर्क इफ यू वॉन्ट यू कैन यूज मटन एनीथिंग बट मैं आज चिकन यूज कर रही हूँ. अनियन गार्लिक क्लोव्स स्प्रिंग अनियन कैरेट थोड़ा सा सेसमी ऑयल. विल बी एडिंग गोचुंगजांग. सो यू नीड वन स्पून ऑफ गोचुंगजांग. विल एड लिटिल गोचुगारू विच इज चिली फ्लेक्स कोरियन चिली फ्लेक्स. एड वाटर. इसमें जाएगा एक चिकन स्टॉक क्यूब. कवर द लिड एंड कुक इट एंड ब्रिंग इट टू बॉइल. अभी 7 मिनट्स हुआ है तो एक बार खोल के देख लेते हैं क्या कंडीशन है. इसमें थोड़ा सीजनिंग भी ऐड कर देंगे. लेट लिटिल बिट ऑफ सॉल्ट बिकॉज नमक ऑलरेडी है इसमें. ब्लैक पेपर शुगर. तोबोकी का सॉस नहीं होता है वैसा खुशबू आ रहा है ना. Now we will be adding few ingredients like सब्जियाँ अंडा रामेन और टोफू. Now ये टोफू लास्ट डे आपने देखा होगा मैंने प्लेन टोफू खाया था. आज मैंने एक डिफरेंट टोफू लाया हुआ है विच इज़ लाइक इसमें स्टफ्ड सब्जी है. थोड़ा सा नूडल्स में थोड़ा बाद डालूंगी इसको एक बार बंद करके. विल ब्रिंग इट टू बॉइल ताकि थोड़ा सॉफ्ट हो जाए. आई थिंक इट्स काइंड रेडी एंड आप देख सकते हो मॉमी शेफ ऑलरेडी मॉमी उधर ऑलरेडी बैठी हुई है बिकॉज शी वॉन्ट्स टू ईट. एंड हाँ ये मुझे काफी रेडी लग रहा है. सो लेट मी जस्ट सी
लास्ट वीडियो में मैंने अपने स्पून से खा के फिर स्पून इसमें रखा था तो सबको बहुत खराब लगा था, तो इस बार मैं वैसा नहीं करूंगी, इसको टेस्ट करके मैं स्पून इसमें नहीं डालूंगी। आह, दिस इज सो गुड, स्पाइसी। अब ये जो है ये सूप तो रेडी है, ठीक है। सो द थिंग इज दैट आप इसको नूडल्स के साथ भी खा सकते हो ऐसे, या फिर आप बॉइल्ड राइस के साथ लाइक व्हाइट राइस के साथ भी खा सकते हो। मैं नूडल्स ऐड कर ले रही हूँ एंड ऊपर से हम डालेंगे स्प्रिंग अनियन, वाओ ब्यूटीफुल, रोस्टेड सेसमी सीड ऑन टॉप, ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल। माय किमची जिगे इज रेडी, व्हिच इज किमची स्टू इज रेडी। कैसा लग रहा है फूड फैम, कमेंट करके बताओ। So my kimchi jjigae is ready, so now let's eat the stew. Wow. Ah. Wow. It's sweet and spicy. Flavorful, aromatic. Mm. Wow, this is so good. Mm. Ah. My God, this is so good. Such nice flavors. Brothy, soupy. This is different tofu, huh? This tofu is quite flavorful. इसमें जिंजर गार्लिक का भी बहुत अच्छा टेस्ट आ रहा है बिकॉज आप देख सकते हो इसमें धनिया पत्ता सब्जी सब कुछ मसाले डाल के फिर टोफू बनाया गया है। सो इट्स वेरी फ्लेवरफुल, इट्स वेरी फ्लेवरफुल, वेरी नाइस। The stew has got very well infused into the tofu. Very nice. So this was all about eating BTS favorite food for 24 hours. I hope you enjoyed this video because I have thoroughly enjoyed the cooking part of the video, learning all new recipes from the video. Hum milenge next time. Till then, I purple you, you yellow me, I yellow you, and happy eatings. Bye bye.